हाइड्रा की जानिब से आज फिर गैर मजाज तमीरात के खिलाफ क्रैकडाउन किया गया है। बताया जाता है कि अलवाल के हदूद हशमतपेट में महकमे आसार कदीमा की अराजी पर कायम गैर मजाज ढांचों को मुनहदम कर दिया गया। हाइड्रा के मुताबिक हशमतपेट में सर्वे नंबर 1 की अराजी पर गैर मजाज तमीरात हुई थी। हाइड्रा ने कार्रवाई करते हुए इसे मुनहदम किया है। 10 एकड़ अराजी को बाजियाब करने का दावा किया गया है और इस अराजी की मालियत तकरीबन 750 करोड़ रुपए बताई जाती है।